अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर उमर और आप देख रहे हैं सेहत स्टूडियो यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो का टॉपिक है हेमोप्टिसिस यानी कि बलगम में खून आना। बलगम में खून का आना किसी भी पेशेंट के लिए बहुत परेशान कुन बात होती है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि बलगम में खून क्यों आता है और इसका इलाज कैसे किया जाता है। तो पहला सवाल यह है कि बलगम में खून आता क्यों है। बलगम में खून आने की बहुत सारी मुख्तलिफ वजूहात हो सकती हैं। सबसे आम वजह है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस, जैसे कि गले में इन्फेक्शन, नाक में इन्फेक्शन या फेफड़ों में इन्फेक्शन। इसके अलावा अगर किसी को बहुत शदीद खांसी हो तो खांसते वक्त जोर लगने की वजह से हमारे गले में मौजूद बारीक सी ब्लड वेसल्स फट सकती हैं और इस वजह से भी बलगम में खून आ सकता है। खून को पतला करने वाली मेडिकेशंस जैसे कि एस्प्रिन या वॉर्फरिन की वजह से भी बलगम में खून आ सकता है। कुछ लोगों में बलगम में खून किसी खतरनाक बीमारी की वजह से आता है, जैसे कि लंग कैंसर या फिर लंग में क्लॉट बन जाना, जिसको पल्मोनरी एम्बोलिज्म भी कहते हैं। इसलिए बहुत जरूरी है कि अगर आपको बलगम में खून आए तो आप फौरी तौर पे किसी डॉक्टर से रुजू करें। तो बलगम में खून आए तो क्या टेस्ट करे जाते हैं। बलगम में खून की वजह पता लगाने के लिए पहले तो डॉक्टर आपको एग्जामिन करेंगे और फिर एग्जामिनेशन की फाइंडिंग्स के मुताबिक मजीद और टेस्ट अरेंज करे जाते हैं। चेस्ट एक्सरे या सीटी स्कैन करके लंग्स का अच्छी तरह मुआयना करा जा सकता है। कुछ केसेस में ब्रोंकोस्कोपी की जरूरत भी पड़ती है, जो कि एक किस्म का कैमरा टेस्ट है जिसके जरिए आपकी सांस की नालियों के अंदर देखा जा सकता है। बलगम का सैंपल लेबोरेटरी में भेजने से उसमें मौजूद इन्फेक्शन का पता लगाया जा सकता है। तो बलगम में खून का इलाज कैसे किया जाता है। सबसे पहले तो अगर आप स्मोकिंग करते हैं तो स्मोकिंग छोड़ना बहुत जरूरी है, क्योंकि जो लोग स्मोकिंग करते हैं उनमें लंग कैंसर के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं। उसके बाद जिस वजह से बलगम में खून आ रहा है उसका इलाज किया जाता है, जैसे कि अगर कोई रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है तो उसके लिए एंटीबायोटिक्स या एंटीवायरल मेडिकेशन दी जाती है। अगर किसी मेडिकेशन के साइड इफेक्ट की वजह से खून आ रहा है तो उस मेडिकेशन को डॉक्टर के मशवरे से तब्दील किया जा सकता है या रोका जा सकता है। अगर बलगम में खून किसी खतरनाक बीमारी की वजह से हो, जैसे कि लंग कैंसर, तो उसकी ट्रीटमेंट के लिए किसी स्पेशलिस्ट को इन्वॉल्व किया जाता है। तो आखिर में ये कहना जरूरी है कि ज्यादातर केसेस में खून में बलगम किसी वक्ती बीमारी की वजह से आता है, जैसे कि रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, जिसका आसानी से इलाज किया जा सकता है। लेकिन कुछ लोगों में ये लंग कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी की अलामत हो सकती है। इसलिए बलगम में खून आने को कभी भी नजरअंदाज नहीं करना चाहिए और इसके प्रॉपर डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट के लिए आपको जल्द अज जल्द अपने डॉक्टर से रुजू करना चाहिए। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपके जहन में बलगम में खून आने के मुतालिक कोई सवाल है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और सेहत स्टूडियो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो का पता चलता रहे।